एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। और बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। नवोदय विद्यालय एलडीसी, जिसका 2019 की जो रिक्वायरमेंट थी उसके लिए टाइपिंग टेस्ट की डेट बहुत दिनों से नहीं आ रही थी और बीच में कोरोना आ गया था इसलिए जो डेट रुकी थी टाइपिंग के लिए, तो वो डेट अब फिक्स कर दी गई है और आप टाइपिंग के लिए अपने जो लैंग्वेज है उसको भी चुन पाएंगे। तो जो नोटिस है वो मैं आपको बता देता हूँ कहाँ से वो नोटिस मिलेगा। तो आप नवोदय विद्यालय की वेबसाइट पर आकर के ऑफिशियल साइट पर आकर देख सकते हैं, ठीक है। और ये मैं डिस्क्रिप्शन में भी आपको दे दूंगा नोटिस भी और इस लिंक को भी, जिससे आप अपनी जो लैंग्वेज है टाइपिंग की वो चुन सकते हैं, ठीक है। तो इसमें अब मैं बता देता हूँ आपको कि इसमें क्या कुछ लिखा हुआ है। मैं आपको इस नोटिस को दिखा देता हूँ। तो नोटिस में लिखा हुआ है कि नवोदय विद्यालय का जो नोटिस है 16/8 को आया हुआ नोटिस है, ठीक है। इसमें जो भी जानकारी है वो देख लेते हैं। इसमें आप देखिए, सबसे पहले तो जो ओपनिंग लिंक जो ओपन होगी वो किस तारीख से रहेगी और कब तक रहेगी, पूरा लिखा हुआ है। आप अपनी लिंक जो टाइपिंग की जो लिंक है उसमें अपना जो मीडियम है टाइपिंग का, हिंदी और इंग्लिश के लिए, वो चुन सकते हैं। 18/8 से 26/8 तक रहेगी दोस्तों। 26/8 तक ये जानकारी आप तक लोगों तक नहीं पहुंची है, तो आप जल्द से जल्द पहुंचा दें लोगों को, ठीक है। और इसके अलावा हम आपको बता दें कि इसकी डेट 26/8 के बाद 2/9 को इसमें जो एडमिट कार्ड रहेंगे, ई एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए, किसके लिए, टाइपिंग टेस्ट के लिए, स्किल टेस्ट के लिए, वो आपको भेजे जाएंगे आपके ईमेल आईडी पे, ठीक है ना। जो ईमेल आईडी है, ईमेल एड्रेस है, उस पर भेजे जाएंगे। कैंडिडेट मेंशन बाय देम ऑनलाइन एप्लीकेशन, ठीक है। तो वो आपके रजिस्टर्ड जो भी ईमेल है वहाँ पर आपको पहुँचाए जाएंगे। इसका जो शेड्यूल है टाइपिंग टेस्ट की जो डेट है वो आपकी कब रहेगी, तो 16/9 लिखी गई है, ठीक है ना। 16 सितंबर को आप इसमें टाइपिंग देने ज़रूर जाइएगा, जिन जिन का भी इसमें हुआ है, ठीक है। और इसमें सेंटर टाइपिंग के जो हैं वो कौन से प्लेस पर रहेंगे, तो इसके सेंटर सभी पहले ही बता दिए थे कि इसके जो जितने भी सेंटर हैं वो दिल्ली और एनसीआर में मिलते हैं। मैं आपने पहले के वीडियो में बता चुका हूँ जब मैंने इसकी पूरी डिटेल जानकारी दी थी, ठीक है ना। वो सब जानकारी आपको अगर देखना हो तो आपको देख लेना, वो वीडियो में सारी जानकारी इसमें लिखी हुई थी। और क्या टाइप इसका क्या जो कट ऑफ था वो सब मैंने उस पूरी वीडियो में बताया था 2018 वाली वैकेंसी का, ठीक है ना। एक जानकारी और, जो भी व्यक्ति अगर अपनी जो इस लिंक का उपयोग नहीं कर पाते हैं, मतलब इसमें लिखा हुआ है कि जो कैंडिडेट जो ऑप्टेड नहीं कर पाते हैं लैंग्वेज का, तो उनका बाय डिफ़ॉल्ट में जो है इंग्लिश ही टाइपिंग, इंग्लिश का को ही माना जाएगा कि वो उन्होंने इंग्लिश को ही चुना है, ठीक है। जो भी व्यक्ति अपनी इस लिंक का उपयोग करके लैंग्वेज को सिलेक्ट नहीं करता है तो वह है केवल और केवल इंग्लिश टाइपिंग के लिए ही माना जाएगा। और आप जैसे ही वहाँ पे जो सेंटर पे जाएंगे तो आपको आपके लिए जो पैसेज रहेगा वो इंग्लिश में रहेगा और आपको पैसेज इंग्लिश का ही उपयोग करना पड़ेगा। अगर जो व्यक्ति हिंदी चाहता है तो अभी वो लॉगिन करे और हिंदी भाषा को, या इंग्लिश भाषा चाहता है तो इंग्लिश भाषा को वो लॉगिन करके देख सकता है और वहाँ पे अपने मीडियम को चुन सकता है। लॉगिन आईडी पासवर्ड आपको, जब आपने फॉर्म फिल किया होगा तब आपको एक ईमेल मिला होगा, वो ही लॉगिन आईडी पासवर्ड को इंटर करके आप अपना जो जानकारी है वो लैंग्वेज की वो चुन सकते हैं। और इसके अलावा हम आपको बता दें कि ये जो लिंक है वो किस तरीके से रहेगी। तो लिंक इस तरीके से रहेगी, यहाँ लॉगिन आईडी और यहाँ पासवर्ड डालना है, वो आपके ईमेल में आपको मिल जाएगी। आप थोड़ा पीछे जाके देखिएगा, 2019 में आपने डाला होगा 8वें महीने में, वो ईमेल आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ आप अपनी वेबसाइट पर देख सकते हैं कि कहाँ पे मिलेगा ये नोटिस। तो रिक्वायरमेंट में जाएंगे आप जैसे ही, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्किल टेस्ट वाले नोटिस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये वाला लिंक के लिए मिलेगा। यहाँ पे लिंक खुल जाएगी यहाँ से, और यहाँ पर आपको जो PDF है वो मिल जाएगी, ये जो मैं पढ़ाई बता रहा हूँ आपको नोटिस में, ठीक है। और इसके अलावा मैं बता दूं कि आपने अगर टाइपिंग नहीं कर रखी है अभी भी, वैसे तो आपने कर रखी होगी, नहीं भी कर रखी, तो दोस्तों इसके अलावा मैं आपको ये बता रहा था कि आप indiatyping.com क्लिक करिए और आपको ये वेबसाइट मिल जाएगी, फ्री ऑफ कॉस्ट वेबसाइट है, ठीक है ना। इस वेबसाइट पर काफ़ी सारे लोग जो है टाइपिंग की प्रैक्टिस करते हैं। आप भी चाहें तो इस वेबसाइट का उपयोग करके और अपने जो टाइपिंग स्पीड है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं। या फिर टाइपिंग ट्यूटर एक ऐप होता है, वो अभी आप लोगों को पता होगा कि टाइपिंग ट्यूटर ऐप के माध्यम से आप इंग्लिश में जो है टाइपिंग की जानकारी जो भी है स्पीड की वो सब उसमें देख। और इसमें स्क्रीन टू स्क्रीन होगा, ये बता दूं आपको, जिन लोगों को भी भ्रम है कि पेज से होगा, तो नहीं, वो स्क्रीन टू स्क्रीन होगा। 2018 वाली वैकेंसी एलडीसी की आई थी, उसमें स्क्रीन से पे ही देखकर स्क्रीन पे करना था, जो कि ये इसमें आप जहाँ पे जैसी वेबसाइट खोलेंगे टाइपिंग टेस्ट पे जाएंगे, अगर मान लो मैं इंग्लिश का ही क्लिक करता हूँ यहाँ पे इंग्लिश वाले पे, ये अगर हिंदी में अगर आप करेंगे ना तो रेमेंटल गेल में होगा, ये बता दूँ आपको। अगर हिंदी में अगर करना चाहते हैं रेमेंटल गेल पे क्लिक करेंगे ना आपको, तो आपको पैसेज जो है मिलने लग जाएंगे। अगर इंग्लिश में करना चाहते हैं तो यहाँ पे इंग्लिश के एडवांस टाइपिंग टेस्ट पे जाएंगे आप, और इस एडवांस यहाँ आप अपना नाम डालेंगे और जो भी आपको नाम डालना है XYZ, और उसके बाद आप अपना जो है
यहाँ पर आप अपना टाइमिंग चुनेंगे, जो भी टाइमिंग है वो चुनेंगे। टाइमिंग चुनने के बाद अपना पैसेज पे क्लिक करेंगे, जो भी वो पैसेज बोलते हैं वो, ठीक है। और उस पैसेज पे क्लिक करने के बाद आप स्टार्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे 100 वर्ड 200 वर्ड जितने का भी आपको करना है, लेकिन आप अब मेरे अंदाज आप मेरा जो कहना है वो 500 वर्ड पे चुनेंगे। और 500 वर्ड चुनने के बाद आप उसको स्टार्ट पे जाएंगे ना, 10 मिनट का आपको रखना है, 15 मिनट का रखना है आपको। वहाँ पे एग्जैक्ट आपको 10 मिनट का मिलेगा, तो 15 मिनट में आप अपनी टाइपिंग स्पीड बना के रखिए, तो आप वहाँ पे 10 मिनट में आराम से जो है टाइपिंग यहाँ पर आपको यहाँ पे स्क्रीन पे रहेगा लिखा हुआ, जैसे वहाँ है वैसे यहाँ पे लिखा रहेगा, और यहाँ आपको टाइपिंग करना रहता है, ठीक है ना। तो आप जैसे ही लिखेंगे तो आपकी जो ग्रोथ स्पीड है और नेट स्पीड है वो वहाँ पे अपने आप ऑटोमेटिकली शो होते हुए दिख जाएगी, ठीक है। अभी ये रिकॉर्डिंग पे है इसलिए अभी दिखा नहीं रही है। यहाँ पर आपकी जो नेट स्पीड है वही एक्चुअल मानी जाएगी, ठीक है। मैं आपको बता दूं, जो नेट स्पीड है वही आपकी एक्चुअल स्पीड रहेगी, आपकी एरर हटा के निकलने वाली स्पीड रहेगी, ठीक है। ये वाली स्पीड जो है वो आप करके देखेंगे। यहाँ पे आपको 10 मिनट लगाएंगे या 15 मिनट की जो भी लगाना है आपको, वहाँ आपको 10 मिनट दिया जाएगा, ठीक है। और ग्रोथ स्पीड का पूरी ओवरऑल स्पीड रहेगी, लेकिन नेट स्पीड जो रहेगी वो एक्यूरेसी के साथ वाली स्पीड रहेगी, यही मान्य है। और इसी में आपको स्पीड जो है लेके आना है 25 की, आपको इंग्लिश में सॉरी हिंदी में 25 और हिंदी इंग्लिश में रहेगी तो 30, ठीक है। ये स्पीड इसमें मांगी गई